नमस्कार सभी को दोस्तों। होली की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। आज फिर मैं आपके लिए एक नई कहानी लेकर आई हूँ। होली स्पेशल, होली के रंग तेरे नाम की खुशबू। होली की सुबह थी, हवाओं में गुलाल की महक थी और पूरा आंगन रंग बिरंगा हो चुका था। ढोलक की थाप, हंसी ठिठोली और गुजियों की मिठास, हर तरफ बस होली की खुमारी छाई हुई थी। लेकिन अवनी का मन थोड़ा उदास था। वो रसोई में खड़ी थी, मगर मन कहीं और था, अपने पति समीर के पास। शादी के बाद पहली होली, मगर एक दूरी। समीर और अवनी की शादी को अभी 6 महीने ही हुए थे। शादी से पहले उसका प्यार किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं था। लंबे फोन कॉल्स, चोरी छिपे मुलाकातें और छोटे छोटे सरप्राइज। लेकिन शादी के बाद समीर पहले जैसे नहीं रहे। प्यार अब भी था, मगर वो खुलकर जताते नहीं थे। ऑफिस की टेंशन, घर की जिम्मेदारियां, अवनी को लगता था कि अब वो पहले की तरह उसे महसूस नहीं करते। और इसलिए होली के इस खास मौके पर अवनी चाहती थी कि वो समीर को फिर से अपने प्यार के रंग में रंग दे। अवनी हल्के कदमों से घर के आंगन में आई। चारों तरफ रंगों की बौछार थी। रिश्तेदार, दोस्त, सब होली की मस्ती में डूबे हुए थे। लेकिन उसकी नजरें बस एक चेहरे को ढूंढ रही थी, समीर। समीर दोस्तों के साथ खड़ा था, हाथ में गुलाल था, हंसी मजाक चल रहा था। लेकिन उसने एक बार भी अवनी को रंगने की कोशिश नहीं की। ना कोई शरारत, ना कोई छेड़खानी। क्या वो भूल गया कि ये शादी उनकी शादी के बाद की पहली होली थी? अवनी का मन बुझने लगा था। अवनी बिना कुछ कहे पीछे मुड़ी और एक कटोरी में गुलाल लिया। फिर धीरे से समीर के पास पहुंची और झट से गुलाल उसके गालों पर लगा दिया। होली मुबारक हो मिस्टर समीर। सबने जोर से ठहाका लगाया, लेकिन समीर बस हल्के से मुस्कुरा दिया। ना कोई जवाब, ना कोई मजाक। अवनी का दिल अचानक भारी हो गया। क्या सच में समीर को अब उससे उतनी परवाह नहीं रही? वो चुपचाप मुड़ी और कोने में जाकर खड़ी हो गई। आंखों में हल्की सी नमी थी। कुछ देर बाद किसी ने हल्के से अवनी की कलाई पकड़ ली। वो चौंक कर पलटी। समीर। उसकी आंखों में कुछ अलग था, कुछ अनकहा, कुछ अनसुना। अकेली क्यों खड़ी हो? उसने धीरे से पूछा। अवनी ने मुंह फेर लिया। क्या फर्क पड़ता है? समीर थोड़ा और पास आया। गुस्सा हो? अवनी ने धीरे से कहा। पहले तुम हमेशा मुझसे सबसे पहले रंगते थे। इस बार मैं तुम्हारे लिए थी ही नहीं। समीर कुछ पल चुप रहा, फिर धीरे से उसके गाल पर हाथ रखा और कहा, मैं हर होली तुझे अपने रंग में रंगना चाहता हूँ अवनी, लेकिन इस बार सोचा देखूं कि तू मेरे बिना रह सकती है या नहीं। अवनी की आंखें बड़ी हो गई। मतलब? समीर मुस्कुराया। मतलब ये कि मैं चाहता था कि तू भी एक बार मुझे अपने प्यार से रंगे, और तूने कर दिया। अवनी की नमी भरी आंखों में हल्की सी हंसी आ गई। समीर ने झट से मुट्ठी भर गुलाल उठाया और पूरे जोश के साथ उसके चेहरे पर मल दिया। अब पूरी हुई हमारी होली। हवा में गुलाल उड़ने लगा। समीर और अवनी के बीच की दूरियां मिट चुकी थी। समीर, अवनी ने धीरे से कहा, अगली बार भी सबसे पहले मुझे ही रंगना प्लीज। समीर हंस पड़ा और उसे बाहों में भरते हुए बोला, मैं तो तुझे हर दिन अपने प्यार से रंग में रंगना चाहता हूँ पगली। समीर की बाहों में सिमटी अवनी का चेहरा गुलाबी गुलाल से सरोबार था, लेकिन उसके गालों पर सिर्फ रंग ही नहीं, हल्की शर्म की लाली भी थी। समीर ने धीरे से उसके कान में कहा, अवनी, तुम्हें पता है तुम्हारे इस गुलाबी रंग में लिपटी मुस्कान मुझ पर कैसी लग रही है? अवनी ने नजर झुका ली। कैसी? समीर ने हल्के से उसकी ठोड़ी ऊपर उठाई और आंखों में झांकते हुए बोला, एकदम मेरी दुनिया जैसी, रंगीन, खूबसूरत और बिना अधूरी। अवनी की धड़कनें तेज हो गई। अवनी ने एक मुट्ठी रंग उठाया और समीर के बालों में झट से डाल दिया। अब तो तुम भी पूरे रंगीन हो गए। समीर ने एक गहरी सांस ली, फिर सिर झटकते हुए शरारती अंदाज में बोला, इतना ही काफी है। अवनी हंस पड़ी। और क्या चाहिए? समीर ने हल्की मुस्कान के साथ एक कटोरी में गुलाल उठाया और धीरे धीरे अवनी के चेहरे, गर्दन और हाथों पर मलते हुए बोला, ये रंग तो कुछ देर में ही धुल जाएगा, लेकिन मैं तुम्हें हर दिन अपने प्यार से रंगता रहूंगा, ताकि तुम मुझसे कभी ना दूर जा सको। अवनी का दिल जैसे किसी की मीठी धड़कन में खो गया। उसने धीरे से समीर के गालों को छूकर गुलाल मल दिया और प्यार भरी आवाज में कहा, और मैं तुम्हें हर दिन अपनी मोहब्बत से रंग में ही रंगूंगी, ताकि कोई भी हमारे प्यार को फीका ना कर सके। होली के रंगों में भीगने के बाद समीर और अवनी अपने कमरे में आए। अवनी ने जैसे ही दुपट्टे से अपना चेहरा पोंछने की कोशिश की, समीर ने उसकी कलाई पकड़ ली। अरे, अभी मत पहुंचो।
मुझे देखना है कि ये गुलाबी रंग तुम्हारे गालों पर कितनी देर तक टिका रहता है। अवनी हंस पड़ी। तो क्या मैं सारा दिन इसी रंग में घूमती रहूं? समीर ने उसके करीब खींचते हुए कहा। रंग तो धो सकते हो, लेकिन जो तुम्हारी मुस्कान में इश्क का रंग घुला है वो कैसे मिटाओगी? अवनी ने प्यार से उसकी छाती पर सिर टिका दिया। शाम ढलने लगी थी। सब मेहमान जा चुके थे। अवनी ने समीर के लिए चाय बनाई और दोनों बालकनी में बैठ गई। समीर, तुमने सुबह मुझे रंग में क्यों नहीं लगाया? अवनी ने हल्की नाराजगी से पूछा। समीर ने मुस्कुराते हुए कहा, क्योंकि मैं चाहता था कि इस बार तुम पहले आओ, तुम रंग लगाओ मुझे। मैं देखना चाहता था कि क्या तुम्हें अब भी मेरी परवाह है। अवनी ने गुस्से से अपनी नजरें घुमा ली। ये क्या बात हुई? समीर हंस पड़ा और धीरे से उसके गाल पर हाथ फेरते हुए बोला, बात ये है, मैं हमेशा चाहता हूँ तुम पहले आओ। हर बार मैं तुम्हें देखने के लिए खुद को रोकता हूँ, सिर्फ इस उम्मीद से कि क्या तुम मुझे भी मिस कर रही हो। अवनी का गुस्सा एक पल में पिघल गया। उसने धीरे से समीर की चाय का कप अपने पास रखा और बोली, तो अब ये टेस्टिंग बंद, ठीक है? समीर ने सिर झुकाकर कहा, हाँ मैडम, बिल्कुल बंद। अवनी ने समीर के कंधे पर सिर रख दिया और हल्की आवाज में कहा, समीर, अगली होली पर भी मैं तुम्हें चाहती थी। सबसे पहले तुम मुझे रंगो और मैं तुम्हें। समीर ने उसकी हथेली थामते हुए कहा, अगली ही क्यों, हर होली, हर दिन, हर पल हम बस एक दूसरे के रंग में ही रंगे रहेंगे, हमेशा हमेशा। और फिर समीर ने हल्के से उसकी नाक पर अपनी उंगलियों से गुलाल मल दिया। अवनी ने हो मुस्कुराकर उसकी आंखों में देखा और सोचा, ये होली सच में सबसे खूबसूरत होली है, क्योंकि इसमें बस रंग ही नहीं, प्यार की खुशबू भी थी। समीर और अवनी की होली अब तक की सबसे खूबसूरत होली थी, लेकिन रंगों के बीच एक छोटी सी ख्वाहिश अभी भी अधूरी थी। रात हो चुकी थी, पूरा घर थककर सो चुका था, लेकिन अवनी की आंखों में नींद नहीं थी। वो बालकनी में खड़ी थी। चांदनी रात में हल्की सी ठंडी हवा चल रही थी। पीछे से समीर आया और उसके कमर में बाहें डालते हुए कहा, क्या सोच रही हो मेरी गुलाबी परी? अवनी की हल्के से मुस्कुराई और बोली, बस सोच रही थी कि मेरी एक ख्वाहिश रह गई आज। समीर ने हैरानी से पूछा, क्या? अवनी ने धीरे से उसकी शर्ट पकड़ी और शर्माते हुए बोली, मैंने हमेशा सोचा था कि शादी के बाद पहली होली पर मेरा पति मुझे बारिश में रंग लगाएगा। समीर हंस पड़ा। ओह, तो ये बात थी, लेकिन बारिश तो आई ही नहीं। अवनी ने लंबी गहरी सांस ली। हाँ, इसीलिए मेरी ख्वाहिश अधूरी रह गई। समीर ने उसकी आंखों में देखा, फिर एक हल्की शरारती मुस्कान के साथ बोला, तो क्या हुआ? बारिश हम खुद ही ले आएंगे। जब समीर ने आसमान से बारिश चुरा ली, अवनी कुछ समझ नहीं पाई। इससे पहले ही समीर उसे खींचकर आंगन में ले गया। फिर उसने अचानक पाइप चालू कर दिया। तेज पानी की बौछारें आंगन में गिरने लगी, जैसे सच में बारिश हो रही हो। अवनी एकदम चौंक गई, फिर खिलखिलाकर हंस पड़ी। समीर ने गुलाल उठाया और हल्की बूंदों के बीच धीरे धीरे उसके गालों पर रंग मलने लगा। लो, अब तुम्हारी ख्वाहिश पूरी कर दी। अवनी की आंखें भर आई। वो बस समीर को देखती रही। तुम सच में दुनिया के सबसे अच्छे पति हो। समीर ने उसे बाहों में भर लिया और हल्के से उसके कान में कहा, और तुम मेरी सबसे खूबसूरत ख्वाब। तेज पानी के बौछारों के बीच में दोनों हंस रहे थे, रंग घुल रहे थे और साथ में घुल रही थी उनकी मोहब्बत की खुशबू। अब होली सच में पूरी हो गई थी, रंग, खुशबू और प्यार की बरसात के साथ। समीर हल्के से मुस्कुराया। अब तो खुश हो ना? अवनी ने सिर हिलाया बहुत, लेकिन समीर ने गौर किया कि उसकी आंखों में हल्की नमी थी। अरे, अब ये क्यों? अवनी ने गहरी सांस ली और धीरे से पूछा। बस बस इसलिए कि आज मैंने महसूस किया कि तुम मुझे कितना समझते हो। मेरी छोटी छोटी ख्वाहिशें तुम्हारे लिए कितने मायने रखती हैं। समीर ने हल्के से उसकी चीनी ऊपर की और उसकी भीगी हुई लटों को पीछे किया। अवनी, एक बात हमेशा याद रखना, तुम्हारी हर खुशी मेरी पहली जिम्मेदारी है। अगर तुम्हें बारिश में भीगकर होली खेलनी है तो मैं आसमान से बादल भी चुरा लाऊंगा। अवनी हंस पड़ी और फिर अचानक गंभीर होकर उसकी आंखों में झांकने लगी। क्या हुआ? समीर ने पूछा। अवनी ने एक हल्की झिझक के साथ कहा, तुम मुझसे प्यार करते तो हमेशा करते हो ना, जैसे आज कर रहे हो। समीर ने बिना एक पल गवाए उसकी हथेली अपने हाथ में ली और कहा, अवनी, प्यार कोई रंग नहीं जो वक्त के साथ हल्का पड़ जाए। ये तो वो खुशबू है जो हर दिन और भी गहरी होती जाती है। मैं हर होली, हर सावन, हर मौसम में बस तुम्हें प्यार करता रहूंगा।
अवनी की आंखों में अब सिर्फ प्यार था। जब होली की रात मोहब्बत के रंगों में सजी, पानी बंद हो चुका था, लेकिन समीर और अवनी अब भी आंगन में खड़े थे। अचानक ठंडी हवा चली, अवनी सिहर उठी। समीर ने तुरंत उसे अपनी बाहों में भर लिया। ठंड लग रही थी। अवनी ने सिर हिलाया। थोड़ी सी समीर ने झुक करके धीरे से कहा, तो चलो तुम्हें गर्माहट देने के लिए एक नया रंग लगाता हूँ। अवनी कुछ समझती इससे पहले ही समीर ने हल्के से उसके माथे पर अपने होंठ रख दिए। अवनी का दिल जैसे ही किसी मीठी धड़कन में खो गया। वो उसकी बाहों में सिमट गई और फिर हल्की आवाज में बोली, समीर, अब हर साल मेरी होली सिर्फ तुम्हारे नाम की खुशबू से सजेगी। समीर मुस्कुराया और कहा, और मेरी होली सिर्फ तुम्हारे रंगों से। जब प्यार के रंग कभी फीके नहीं पड़ते। रात गहरी हो चुकी थी, लेकिन उसके बीच मोहब्बत की रंगीन सुबह आ चुकी थी। सुबह सूरज की हल्की किरणें कमरे में झांक रही थी। अवनी अभी भी समीर की बाहों में थी। उसकी सांसें हल्की और मखमली थी। समीर ने उसकी लटों को हल्के से हटाया और प्यार से उसके माथे को चूमा। अवनी ने हल्की मुस्कान के साथ आंखें खोली। सुबह हो गई। समीर ने शरारत से कहा, हाँ, लेकिन मेरी दुनिया तो तब ही रोशन हो जाती है जब तुम मुस्कुराती हो। अवनी हल्के से मुस्कुराई, फिर एकाएक चौंक गई। अरे, मुझे उठना है, पूरे घर की कितनी सफाई करनी होगी। समीर ने झट से उसकी कलाई पकड़ ली। पहले ये बताओ, मेरी होली कैसी रही? अवनी ने प्यार से उसकी आंखों में देखा। मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत होली थी, क्योंकि जिसमें सिर्फ रंग नहीं, तुम्हारा प्यार भी था। समीर मुस्कुराया और धीरे से उसके कान में कहा, और हर साल मैं तुम्हें अपने प्यार के रंग में भी गहरे रंग में रंगता रहूंगा। अवनी शर्मा गई और समीर के सीने पर मुट्ठी भर मार करके बोली, तुम कभी मत बदलना, ओके? समीर ने हल्की मुस्कान के साथ कहा, प्यार कभी बदलता नहीं, बस और गहरा होता जाता है। समीर और अवनी की पहली होली प्यार के सबसे खूबसूरत रंगों में सजी थी, लेकिन अब ये रंग हर दिन उसकी जिंदगी का हिस्सा बनने वाला था। अगली सुबह अवनी पूरी घर की सफाई में लगी थी। बिखरे हुए गुलाल से निशान फर्श पर रंगे पड़े चीटे थे और सब कुछ समेटने में उसे काफी वक्त लग रहा था। सभी दरवाजे पर खड़ा उसे देख रहा था। इतनी मेहनत क्यों कर रही हो? उसने शरारत से पूछा। अवनी ने झुंझलाकर कहा, तो क्या मैं इसे गंदा ही रहने दूं? समीर मुस्कुराया, उसके पास आया और झुककर धीरे से उसके गालों पर उंगलियों से गुलाल की हल्की लकीर बना दी। कुछ रंग हमेशा रहने चाहिए। हमने चौंक गई। अरे, मैंने कितना मुश्किल से चेहरा साफ किया था। समीर ने मजाक में कहा, तो क्या हुआ? तुम्हारे गालों पर ये गुलाबी रंग अच्छा लगता है। वैसे भी तुम मेरी रंगों वाली परी हो। अवनी शर्मा गई और मुस्कुराते हुए समीर के सीने पर अपना सिर रख दिया। समीर, क्या हम हर साल होली ऐसे ही मनाएंगे? समीर ने हल्के से उसकी पीठ थपथपाई और प्यार से कहा, हर साल? हम तो हर दिन मनाएंगे। हर सुबह मैं तुम्हें अपने प्यार के रंगों में रंग दूंगी। दिन बीतती गई, लेकिन समीर और अवनी का प्यार हर दिन एक नए रंग में रंगता गया। कभी बारिश में गुलाले की याद तेजा हो जाती, तो कभी चाय के कप के साथ बीती होली के किस्से। फिर एक दिन जब होली का अगला साल आया, समीर ने अपने हाथ में गुलाल लिया और अवनी को देख करके शरारती अंदाज में बोला, याद है पिछली होली पर तुमने कहा था कि मैं तुम्हें बारिश में होली खेलनी है? अवनी मुस्कुराई, हाँ, और तुमने पाइप से पानी डालकर मेरी ख्वाहिश पूरी कर दी थी। समीर ने धीरे से उसका हाथ थामा। इस बार मैं तुम्हारे लिए सच में बादल बुलाने वाला हूँ। अवनी हंस पड़ी, ओह, तो अब जादूगर भी बन गए। देखना, इस होली पर तुम्हारी सबसे खूबसूरत ख्वाहिश पूरी होगी, समीर ने वादा किया। सुबह से ही अवनी पूरे घर में भागदौड़ कर रही थी। रंगों की थालियां, पकवानों की खुशबू और होली की चहल पहल, सब कुछ वैसा का वैसा ही था जैसे उसे पसंद था। लेकिन एक चीज उसे अभी खटक रही थी, समीर कहाँ है? उसने पूरे घर में देखा, लेकिन वो कहीं भी नहीं था। अचानक उसके फोन पर एक मैसेज आया, छत पर आओ, तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। अवनी चौंक गई, अब ये क्या करने वाले हैं? वो तेजी से छत पर पहुंची और जो उसने देखा उसकी आंखें खुशी से चमक उठी। छत पर समीर था और उसके पीछे एक बड़ा सा वाटर स्प्रिंकलर लगा हुआ था, जो पानी की हल्के फुहारे छोड़ रहा था। लेकिन सिर्फ पानी ही नहीं, उसमें गुलाबी और हल्के नीले रंग खुले थे, जो हवा में खुलकर के एक खूबसूरत इंद्रधनुष बना रहे थे। अवनी एकदम से हैरान, समीर, ये क्या किया तुमने? समीर मुस्कुराया और गुलाल उठाकर हल्की फुहारों के बीच उसने
रंग लगाया। कहा था ना, इस बार तुम्हारी ख्वाहिश सच में पूरी होगी। ये देखो, बादलों ने इश्क की होली। अवनी की आंखें नम हो गई। उसने हल्के से समीर का चेहरा अपने हाथों में लिया और प्यार से कहा, तुम सच में मेरी दुनिया के सबसे अच्छे पति हो। समीर हंस पड़ा। और तुम मेरी दुनिया के सबसे खूबसूरत गुलाबी परी। फुहारों के बीच दोनों भीग रहे थे। गुलाल के रंग उसके चेहरे पर घुल रहे थे। अवनी के शरीर अवनी ने समीर की बाहों में खुद को समेटा और हल्के से कहा, अब हर साल मुझे बस तुम्हारी बाहों में ही होली खेलनी है। समीर ने उसके माथे पर एक प्यारा सा चुंबन दिया और कहा, और हर साल मैं तुम्हें प्यार के और भी गहरे रंग में रंगता रहूंगा। होली की वो बारिश, वो रंग, वो प्यार अभी कभी बीतने वाला नहीं था। अब हर साल होली बस समीर और अवनी के इश्क की खुशबू में महकने लगी थी। अवनी समीर के सीने में लगी हुई थी और उसकी धड़कनें तेज थी और उसकी आंखों में खुशी के आंसू थे। समीर ने हल्के से उसकी चिन ऊपर की और प्यार से कहा, अब ये आंसू क्यों? अवनी मुस्कुराई, क्योंकि मैं इससे ज्यादा कभी खुश नहीं हुई। तुम्हारी ये होली, तुम्हारी ये बातें, तुम्हारा ये प्यार, सब कुछ मेरे लिए किसी खूबसूरत सपने जैसा है। समीर ने उसके गाल पर लगा गुलाल हल्के से फैलाया और कहा, तो मेरी पगली रानी, ये सपना हमेशा सच रहेगा। मैं हर साल तुम्हें इसी तरह रंगों में डुबोता रहूंगा। हर साल तुम्हारी मुस्कान के लिए कुछ न कुछ नया करूंगा और हर साल तुम्हें पहले से ज्यादा प्यार करूंगा। अवनी की आंखों में चमक आ गई। वो हल्के से मुस्कुराई और समीर के गले लग गई। तुम सच में मेरी जिंदगी के खूबसूरत रंग हो, समीर। समीर ने उसको बाहों में कस लिया और मुस्कुराते हुए कहा, और तुम मेरे नाम के सबसे प्यारे खुशबू। उस दिन के बाद अब हर साल होली पर समीर कुछ नया करता गया। कभी फूलों की होली तो कभी चांदनी रात में रंगों की होली और कभी सिर्फ अपनी मोहब्बत से अवनी को रंगने की होली। उसकी जिंदगी के हर दिन में इश्क के नए रंग जुड़ते गए। समय बीता और एक दिन अवनी ने अपनी गोद में एक नन्हा सा हल्का सा हाथ महसूस किया। उसका छोटा सा बेटा, जिसकी आंखें बिल्कुल समीर जैसी थी, अपनी नन्ही हथेलियों से गुलाल लेकर के खेल रहा था। अवनी ने समीर की तरफ देखा और मुस्कुराई। अब हमारी होली में एक और नन्हा रंग जुड़ गया। समीर ने अपने बेटे को गोद उठाया और हंसकर कहा, हाँ, और ये रंग अब कभी फीका नहीं पड़ेगा। समीर, अवनी और उसका नन्हा परी तीनों गुलाल में रंगे हुए थे। समीर ने हल्के से अवनी की ओर देखा और कहा, हैप्पी होली मेरी गुलाबी परी। अवनी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, हैप्पी होली मेरे प्यार के सबसे खूबसूरत रंग। और इस तरह उनकी जिंदगी एक प्यारी सी होली की तरह हर साल खिलती रही, रंगों से भरी, खुशबू से महकती और प्यार से सजी हुई, एक खूबसूरत, खुशहाल और रंगों से भरी जिंदगी के साथ। तो प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी होली स्पेशल कहानी? मुझे कमेंट में जरूर बताना। अब मिलेंगे अगले दिन एक नई कहानी लेकर के। तब तक के लिए सभी को नमस्कार। थैंक्स फॉर वॉचिंग।